आप सब लोग गाड़ी में आओ, मैं जाता हूँ दादी के साथ, ठीक है? देवर जी हाथ दीजिए जल्दी से, मैं भी दादी के साथ ही जाऊंगी। भाभी आराम से आ जाओ, आराम से आ जाओ ऊपर। हाँ श्रुति, कम ऑन यस। भाभी क्या कर रही हो? यस अरे भाभी इतना मत उछलो। मैं ऐसे खाली नहीं बैठ सकती। कम ऑन यस। मैं तुम्हें करता हूँ। अरे भाभी इतना मत उछलो, क्या बहुत प्रेशर लग रहा है। कम ऑन यस। करना ही है तो आप आराम से कर लो। भाभी नहीं नहीं नहीं, ये क्या कर रही हो? वो मैंने इंग्लिश पिक्चरों में देखा था। नहीं नहीं भाभी, मुंह नहीं प्लीज, आपको आता भी नहीं है करना और आपके दांत भी नोकीले हैं, लग गए तो लेने के देने पड़ते हैं।